अगली बार छींक आने से पहले इस बात को जरूर याद रखना, वरना आपकी जान भी जा सकती है। सब बताता हूँ, बस वीडियो को लाइक करके मुझे फॉलो और सब्सक्राइब कर लो। दरअसल जब हमें छींक आती है तो उसके जस्ट पहले हमारी छाती और सिर में बहुत ही ज्यादा प्रेशर बढ़ जाता है, जिससे हमारी श्वास नली में फंसे हुए डस्ट पार्टिकल इससे बाहर निकल जाएं। लेकिन कुछ लोग छींक रोकने की कोशिश करते हैं, जो कि कभी नहीं करना चाहिए, क्योंकि छींक रोकने से वायु का प्रेशर हमारे अंदर ही रह जाता है, जिससे कुछ परेशानियां आ सकती हैं, जैसे कि कान के पर्दे फटना, गले में छेद हो जाना, फेफड़े कोलैप्स हो जाना, आंख और नाक की नसें फटना। ऐसी दिक्कतें आ सकती हैं, इसलिए अब छींक को कभी मत रोकना।